गाइस ये डॉगी है, इसने इस भाई का देखिए हाथ काट दिया है। तो आ जाए बैठ गए। और भाई भाई को बहुत ही ज़्यादा दर्द हो रहा है इस टाइम पे, बट ये है कि दर्द में भी ये इनको कुछ नहीं हो रहा क्योंकि इन्होंने एक पौवा लगा रखा है। बिल्कुल सही बात। और ये कुत्ता था जिसने पूरा हाथ उधेड़ डाला, ये देखिए, ये था वो कुत्ता। तो ऐसी ही खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ, फॉलो और सब्सक्राइब कर लें हमारे चैनल को शेफ बीवी से।